तो जी हाँ गाइस, आज का जो हम एक्सपेरिमेंट करने वाला है बहुत ही ज्यादा मजेदार होने वाला है, वो आपके लिए भी और हमारे लिए भी। क्योंकि जो वीडियो शूट हो रही है ये भी ना संडे का, और संडे वाले दिन हम लोग एंजॉय करते हैं और आपको भी एंजॉय करवाएंगे। तो इस वीडियो में हम एक एक्सपेरिमेंट ऐसा करने वाले हैं जो शायद आपने नहीं सोचा होगा। तो जल्दी से फटाफट से कमेंट में बताओ कौन सा एक्सपेरिमेंट होने वाला है। जल्दी से फटाफट बता दिया तो चलिए, तो हम इस वीडियो में मिथ्स ट्राई करने वाले हैं। लेट्स गो। तो जी हाँ दोस्तों, इस मिथ्स को ट्राई करने के लिए हमारे पास है जो कि धरती पर आसानी से पाई जाती है सी, और इससे हम मिथ्स ट्राई करने वाले हैं। तो आप देखते होंगे जो फिल्म है या किसी मूवी या किसी, आपने कपिल शर्मा शो में भी देखा होगा, इस सीख से नाक में देते हैं सीख को और उससे छींक आती है। लेकिन क्या है मिथ्स वाकई में ही काम करता है, इससे हम यही पता लगाने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो कर लीजिए लाइक। तो चलो बस हवा निकल गई। ये काम मेरे हिसाब से तो नहीं करता, लेकिन आंखों में मेरे आंसू आ गए हैं पर छींक नहीं आई है, तो ये मेरे हिसाब से तो काम नहीं करता। लेकिन किसी किसी को छींक आ जाती है तो उनके हिसाब से मिथ्स काम करता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए।